ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਫਰੈਂਡਸ, ਸੁਣ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ ਮੈਨੂੰ? ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਫਰੈਂਡਸ, ਆਈ ਐਮ ਅਜੇ ਸਿਡਾਨਾ, ਵੈਲਕਮ ਯੂ ਆਲ ਟੂ ਗਿਵਸ ਮੈਂਟੋਰ ਈ ਲਰਨਿੰਗ। ਆਈ ਹੋਪ ਯੂ ਆਲ ਆਰ ਫਿਟ ਐਂਡ ਫਾਈਨ। ਸੋ ਸਟੈਟਿਕ ਜੀਕੇ ਦੀ ਸੀਰੀਜ਼, ਇਹ ਆਪਣਾ 10ਵਾਂ ਲੈਕਚਰ ਹੈ, ਬਟ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦੀ ਫਸਟ ਲਾਈਵ ਲੈਕਚਰ ਇਨ ਦਿਸ ਸੀਰੀਜ਼। ਸੋ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਇਸ ਲੈਕਚਰ ਤੋਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਲਾਈਵ ਹੀ ਆਇਆ ਕਰਾਂਗੇ। ਸੋ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ, ਇਜ਼ ਦੀ ਪੀਪੀਟੀ ਵਿਜ਼ੀਬਲ ਟੂ ਆਲ ਆਫ ਯੂ? ਸਕਰੀਨ ਵਿਜ਼ੀਬਲ ਹੈ? ਸੋ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਮੇਜਰ ਏਅਰਪੋਰਟਸ ਦੀ ਗੱਲ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਕਰਾਂਗੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਏਅਰਪੋਰਟ ਹੁੰਦਾ ਕੀ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ। ਏਅਰਪੋਰਟ ਇਜ਼ ਏ ਕੰਪਲੈਕਸ ਆਫ ਰਨਵੇਸ ਐਂਡ ਬਿਲਡਿੰਗਸ ਫੋਰ ਦੀ ਟੇਕ ਆਫ, ਲੈਂਡਿੰਗ, ਮੇਨਟੇਨੈਂਸ ਆਫ ਸਿਵਲ ਏਅਰਕ੍ਰਾਫਟ ਵਿਦ ਦੀ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਆਫ ਪੈਸੇਂਜਰ ਆਲਸੋ। ਮੀਨਸ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਏਅਰਪੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਏਅਰਪੋਰਟ ਤੇ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਏਅਰਪੋਰਟ ਤੇ ਇੱਕ ਤਾਂ ਏਅਰਕ੍ਰਾਫਟ ਲਈ ਮੇਨਟੇਨੈਂਸ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਟੋਪੇਜ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲੈਂਡਿੰਗ ਲਈ ਜੋ ਫੈਸਿਲਿਟੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਨਾਲ ਨਾਲ ਜੋ ਪੈਸੇਂਜਰਸ ਲਈ ਫੈਸਿਲਿਟੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਟੋਪਿਕ ਕਰਾਂਗੇ ਮੇਜਰ ਏਅਰਪੋਰਟਸ। ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਅਗਰ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੋਰ ਦੈਨ 100 ਏਅਰਪੋਰਟਸ ਹੈਗੇ ਆ, ਮੋਰ ਦੈਨ 100। ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਹੋਏਗਾ ਲਾਸਟ ਈਅਰ ਜੋ ਇੰਡੀਆ ਦਾ 100th ਏਅਰਪੋਰਟ, 100 ਏਅਰਪੋਰਟ ਜੋ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਪੈਕਯੋਂਗ ਜੋ ਏਅਰਪੋਰਟ ਸੀ ਉਹ ਸ਼੍ਰੀਮਾਨ ਮੋਦੀ ਜੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੋ ਹੈ ਇਨੋਗਰੇਟ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਸੋ ਉਹਦੇ 'ਚ ਅਗਰ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਮੇਜਰ ਮੇਜਰ ਏਅਰਪੋਰਟ ਦੀ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਮੈਪ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਏਅਰਪੋਰਟਸ। ਸੋ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਏਅਰਪੋਰਟ ਤਾਂ ਦਿਖਾਏ ਹੀ ਗਏ ਹੈ ਮੈਪ ਦੇ ਉੱਪਰ, ਬਟ ਆਪਾਂ ਜੋ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਜੋ 100 ਏਅਰਪੋਰਟਸ ਹੈ ਉਹ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੋਰ ਦੈਨ 50 ਜੋ ਏਅਰਪੋਰਟਸ ਹੈ ਉਹ ਏਅਰਪੋਰਟ ਮੋਸਟਲੀ ਸਿਟੀਜ਼ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਮੋਸਟਲੀ ਜੋ ਏਅਰਪੋਰਟਸ ਹੈ ਉਹ ਸਿਟੀ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਹੀ ਬਣਾਏ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਏਅਰਪੋਰਟਸ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ। ਆਪਾਂ ਜੋ ਮੇਨਲੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ 50 ਦੇ ਕਰੀਬ ਏਅਰਪੋਰਟਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੋ ਏਅਰਪੋਰਟ ਫੇਮਸ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀਜ਼ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਬਣਾਏ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਏਅਰਪੋਰਟਸ ਦਾ ਆਪਾਂ ਡਬਲ ਬੈਨੀਫਿਟ ਲਵਾਂਗੇ ਕਿ ਆਪਾਂ ਸਿਰਫ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਏਅਰਪੋਰਟ ਤੇ ਕਿਹੜਾ ਏਅਰਪੋਰਟ ਕਿਹੜੀ ਸਟੇਟ ਜਾਂ ਕਿਹੜੀ ਸਿਟੀ 'ਚ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਬਲਕਿ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਉਸ ਏਅਰਪੋਰਟ ਦਾ ਨਾਮ ਜਿਸ ਮੇਜਰ ਜੋ ਫੇਮਸ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਤੇ ਹੈ ਉਸ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਉਸ ਏਅਰਪੋਰਟ ਦਾ ਨਾਮ ਉਸੇ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਤੇ ਕਿਉਂ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ, ਕੀ ਲਿੰਕ ਸੀ, ਜਾਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਲਿੰਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਉਸ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਉਹ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਜੋ ਹੈ ਕੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਡਿਟੇਲ ਸਮਝਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਸੋ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕੁਝ ਮੋਸਟਲੀ ਜੋ ਏਅਰਪੋਰਟਸ ਹੈ 50 ਦੇ ਕਰੀਬ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਤਾਂ ਸਿਟੀ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਲਾਈਕ ਜੰਮੂ ਏਅਰਪੋਰਟ, ਬਠਿੰਡਾ ਏਅਰਪੋਰਟ, ਲੁਧਿਆਣਾ ਏਅਰਪੋਰਟ, ਹੈ ਨਾ। ਬਟ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਤਾਂ ਸਿੱਧੇ ਹੀ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕਿ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਏਅਰਪੋਰਟ ਉਹ ਹੈਗੇ ਹੈ। ਬਟ ਮੇਨਲੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਫੇਮਸ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ। ਸੋ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਨਾ ਲੈਂਦੇ ਹੋਏ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲੇ ਏਅਰਪੋਰਟ ਦੀ ਤਰਫ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਲੈਕਚਰ ਦੇ ਲਾਸਟ ਤੇ ਜ਼ਰੂਰ 2 ਮਿੰਟ ਲਈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਜਨਰਲ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਕਰਾਂਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਜਰ ਏਅਰਪੋਰਟ। ਸੋ ਫਸਟ ਆਪਾਂ ਕੈਪੀਟਲ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਹੀ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਫਸਟ ਜੋ ਹੈ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਨਿਊ ਦਿੱਲੀ, ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਆਪਣੀ ਕੈਪੀਟਲ। ਸੋ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਏਅਰਪੋਰਟ, ਵੇਅਰ ਇਟ ਇਜ਼ ਸਿਚੁਏਟਿਡ, ਇਟ ਇਜ਼ ਸਿਚੁਏਟਿਡ ਇਨ ਦਿੱਲੀ। ਸੋ ਦੇਖੋ ਆਪਾਂ ਕਰਨ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਇੰਨਾ ਵੀ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਸਿਰਫ ਨਾਮ ਕਰੀਏ, ਦੈਨ ਆਪਾਂ ਸਟੇਟ ਐਂਡ ਕਿਹੜੀ ਸਿਟੀ ਹੈ ਆਪਾਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ। ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਫੇਮਸ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀਜ਼ ਦੀ, ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ, ਹੂ ਵਾਜ ਸ਼ੀ, ਹੂ ਇਜ਼ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ? ਸੋ ਫਸਟ ਲੇਡੀ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਵਾਜ ਫਸਟ ਲੇਡੀ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਆਫ ਇੰਡੀਆ। ਕਦੋਂ ਸਰਵ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਐਜ਼ ਏ ਪੀਐਮ? 1966 ਤੋਂ 1977, ਐਂਡ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੈਕਿੰਡ ਟਰਮ 80 ਤੋਂ 84। ਸੋ ਆਪਾਂ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸ਼ੀ ਵਾਜ਼ ਦੀ ਡੋਟਰ ਆਫ ਜਵਾਹਰ ਲਾਲ ਨਹਿਰੂ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਕੁਐਸਚਨ ਆਉਂਦਾ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਹੋਵੇ। ਨੈਕਸਟ, ਸੋ ਹਰ ਸਨ, ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਦਾ ਜੋ ਬੇਟੇ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਰਾਜੀਵ ਗਾਂਧੀ। ਸੋ ਰਾਜੀਵ ਗਾਂਧੀ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਏਅਰਪੋਰਟ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀ ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈਗਾ? ਇਹ ਏਅਰਪੋਰਟ ਹੈ ਹੈਦਰਾਬਾਦ। ਸੋ ਹੈਦਰਾਬਾਦ ਇਜ਼ ਦੀ ਕੈਪੀਟਲ ਆਫ
तेलंगाना। ओके दैन अबाउट राजीव गांधी अगर आप गल करिए, राजीव गांधी जी का जन्म होया अगस्त 20 1944 एंड मई 21 1991। डे क्यों जरूरी होंगे है, डे डायरेक्टली भी पूछ ले जाते हैं लेकिन कई बार की चीज होंगी है जो डेज है डे दे किसी ना किसी डे दे जो है सैलीब्रेट अगर आप नहीं कही ओबजर्व किया जाता है। जिमें फॉर एग्जाम्पल मई 21 जो इन्हों का जिस दिन इन्होंने जो इन्हें आतंकवादी हमला होया उन्होंने शहीदी हुई इन्हों की दैन उनके की है एंटी टेररिज्म डे उस चीज उस दिन नू किया जाता है। रिसेंटली मनाया गया सी मई 21 एंड ही वाज दी यंगेस्ट पीएम ऑफ इंडिया। याद रखना है हु वाज दी यंगेस्ट पीएम ऑफ इंडिया, मिस्टर राजीव गांधी एंड ही सर्व्ड एज ए पीएम बिटवीन 1984 टू 1989। सो याद रखना है राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैदराबाद तेलंगाना। सो हैदराबाद दे विच ही एक होर एयरपोर्ट भी है जिहड़ा आपां इत्थे नाल नाल डिस्कस कीता है, वह है बेगमपेट एयरपोर्ट। सो तुसी याद रखना सिर्फ तुसी कंफ्यूज नहीं हो जाना कि अगर मान लो बेगम एयरपोर्ट बेगमपेट एयरपोर्ट पूछ लिया तो तुसी कहोगे कि हैदराबाद तो राजीव गांधी है। जिहड़ियां बिग सिटीज है उन्हां च एक तो ज्यादा भी टर्मिनल या एक तो ज्यादा जो है वह एयरपोर्ट हो सकती है। सो हैदराबाद दे विच ही राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, हैदराबाद दे विच ही बेगमपेट एयरपोर्ट। सो तुसी थोड़ी कोई अगर कोई मैं कमेंट पढ़ रहा कोई थोड़ा डाउट होया तो तुसी नाल नाल पूछ लियो, मैं विचों विचों कमेंट्स भी देखता रहूंगा। सो नेक्स्ट इज सरदार वल्लभ भाई पटेल इंटरनेशनल एयरपोर्ट। सो सरदार वल्लभ भाई पटेल इंटरनेशनल एयरपोर्ट कि जगह है अहमदाबाद गुजरात, अहमदाबाद के एयरपोर्ट है अहमदाबाद अहमदाबाद गुजरात। गुजरात की कैपिटल की है पहला मैंने ये दसो कमेंट्स के, गुजरात की कैपिटल की अहमदाबाद है या गांधीनगर है, हमेशा कंफ्यूज रहते हैं स्टूडेंट्स। गुजरात की कैपिटल है गांधीनगर बट ये जो एयरपोर्ट है दैट इज इन हैदराबाद सॉरी अहमदाबाद। सो अबाउट वल्लभ भाई पटेल हूँ आप गल करांगे कि हु वाज लो पुरुष वल्लभ भाई पटेल। सो मैं लो पुरुष किया कई बार बहुत बारी क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम के कि हु वाज नोन एज आयरन मैन ऑफ इंडिया। सो सरदार वल्लभ भाई पटेल। सो इन्हों का जन्म होया अक्टूबर 31 1875 एंड मृत्यु हुई 15 दिसंबर 1950। सो अक्टूबर 31 इन्हों का जो जन्म दिवस है इसको मनाया जाता है नैशनल यूनिटी डे। सो थोड़ा याद होगा 31 अक्टूबर 2019 जो लास्ट इन्हों का जो बर्थडे से उस दिन जो है जम्मू कश्मीर ते लद्दाख नू अलग करके अलग तो यूनियन टेरेटरी बनाया गया सी फ्रॉम अक्टूबर 31। नैक्सट लाल बहादुर शास्त्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट। सो लाल बहादुर शास्त्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट की जगह है वाराणसी। सो मैंने एक क्वेश्चन का जवाब दो कि हु इज द एमपी फ्रॉम वाराणसी, वाराणसी कंस्टिट्यूएंसी तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कौन है दसो। देख रहे हैं मैं थोड़े कमेंट्स, बर्थ प्लेस ऑफ सरदार वल्लभ भाई पटेल अहमदाबाद, ओके इंद्रजीत सिंह गुड, यस जसप्रीत कौर वल्लभ जी आयरन मैन। क्वेश्चन का जवाब दो वाराणसी तो एमपी कौन है एमपी। सो चलो आप नाम गल करते हैं वाराणसी इज इन उत्तर प्रदेश। एंड देन अबाउट लाल बहादुर शास्त्री, लाल बहादुर शास्त्री जी का जन्म या इस तो पहला मैं तुम्हें दसा ही वाज दी सैकेंड पीएम ऑफ इंडिया। हु वाज फर्स्ट पीएम ऑफ इंडिया, फर्स्ट पीएम वाज श्री जवाहरलाल नेहरू। सो हाँ यस यस नीलम राणी पीएम मोदी, पीएम मोदी इज दी मैंबर ऑफ पार्लियामेंट फ्रॉम वाराणसी यस। सो सैकेंड पीएम ऑफ इंडिया लाल बहादुर शास्त्री, इन्हों का जन्म होया अक्टूबर 2 गांधी जी के जन्म दो ईयर डिफरेंट है लेकिन डे इन्हों का सेम होंगे अक्टूबर 2 1904 कि जगह वाराणसी। दैट्स वाई वाराणसी का जो एयरपोर्ट का नाम है दैट इज लाल बहादुर शास्त्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट। इन्हों की डैथ हुई January 11 1966 कि जगह हुई ताशकंद। सो ताशकंद किहड़े कंट्री की कैपिटल है ताशकंद ये भी दसो ताशकंद। एंड तुसी इन्हां दी रिलेटेड जो एक मूवी भी आई ताशकंद डायरीज अगर तुसी देखी होवे तां तुसी देख सकते हो उहदे विच कि इन्हां दी सारी स्टोरी दिखाई गई है कि किस तरह जो मृत्यु का केस सी इन्हां दा। सो ही वाज आल्सो अवार्डेड विद भारत रत्न एंड इन्हां ने ही फेमस स्लोगन दिता जय जवान जय किसान। ओके ठीक है। सो कमेंट्स घट आ रहे हैं थोड़े, कमेंट्स के जवाब दिओ यस। हाँ जी इंद्रजीत तेलंगाना सेपरेटेड फ्रॉम 2 जून 2014 वेरी गुड। ओके कपिल जी मोदी जी ओके गुड। नेक्स्ट चौधरी चरण सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट, वेरी वेरी इंटरेस्टिंग, थोड़ा इन रिगार्डिंग एक बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन दसूंगा जो पॉलिटी का क्वेश्चन बनता है इस स्लाइड तो बाद। चौधरी चरण सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट, पहला ये दसो मेरी आवाज प्रोपर आ रही है सबन, इज माई वॉइस ऑडिबल? ओके चौधरी चरण सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट। सो चौधरी चरण सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट है लखनऊ यूपी दे विच।
अबाउट चौधरी चरण सिंह। सो अगर आप चौधरी चरण सिंह जी की गल करिए, ही वॉज द फिफ्थ पीएम ऑफ इंडिया, याद रखना है ही वॉज द फिफ्थ पीएम ऑफ इंडिया, बट मेनली जो इन्हों जाने जाता है ना, इन्हों जाने जाता है किसान के चैंपियन के रूप किसान के नाल रिलेटिड जो है, सो नोन एज चैंपियन ऑफ इंडिया पीजेंट, पीजेंट मीनस फार्मर किसान। सो इन्हों का जन्म होया दिसंबर 23, 1902। सो दिसंबर जो 23 है उस दिन इंडिया के मनाया जाता है नैशनल फार्मर डे। क्यों मनाया जाता है? ओके यस आवाज सही आ रही है, यस धनु बागी यस थैंक यू। सो दिसंबर 23 नैशनल फार्मर डे के रूप मनाया जाता है। हुण मैं जो तुहानू कह रहा सीगा कि मैं तुहानू एक इंट्रस्टिंग गल दसूंगा चौधरी चरण सिंह जी के बारे, ही वॉज द फिफ्थ पीएम ओके, बट इतिहास इंडिया के इतिहास के आजादी तो बाद इको एक एहोजे पीएम जिहड़े प्रधानमंत्री तो रहे लेकिन उन्होंने कदे भी पार्लियामेंट को फेस नहीं किया। तकरीबन 5 to 6 months के करीब पीएम रहे सी लेकिन उन्होंने एक बार भी जो है उस संसद में जो है वह फेस नहीं किया। सो ये पोलिटी का बड़ा टिपिकल क्वेश्चन एक बनता है। सो ही वाज चौधरी चरण सिंह। क्लीयर बिल्कुल नहीं कह रहे? ओके हाँ नॉर्मली जिम्मे होंगी है, देखो लाइव लैक्चर के थोड़ा जहा इंद्रजीत जी थोड़ा जहा फर्क पैदा लाइव लैक्चर के। ओके गर्मी है ना थोड़ा फैन का भी आवाज रही है। ओके दैन डॉक्टर बाबा साहिब अंबेडकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, डॉक्टर बाबा साहिब अंबेडकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, एक मिनट थोड़ा वॉल्यूम होर आप सही कर लें। डॉक्टर बाबा साहिब अंबेडकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, सो वेयर इट इज सिचुएटेड, इट इज सिचुएटेड इन नागपुर, नागपुर दैट इज इन महाराष्ट्र। सो सब तो पहला तुम्हें पता लग गया कि बाबा साहब अंबेडकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जिन्होंने आवाज क्लियर नहीं आ रही प्लीज रिफ्रेश कर लीजिए, प्लीज रिफ्रेश कर लो। ओके नागपुर देन महाराष्ट्र। सो अबाउट डॉक्टर बाबा साहिब अंबेडकर, इन्हों के बारे अगर आप गल करिए बड़े इंपोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं हिस्टरी के रिगार्डिंग, रिलेटिड स्पैशली इन मॉडर्न हिस्टरी जो है वो क्वेश्चन बनते हैं। फुल नेम इन्हों का सी भीम राव रामजी अंबेडकर, बोर्न इन्हों जन्म होया 14 अप्रैल 1891 कही जगह महू MP मध्य प्रदेश के। क्वेश्चन बनया सीगा कि बाबा साहब अंबेडकर का जन्म किहड़ी सिटी या किहड़े राज्य दे विच होया। दैन ही वॉज प्रिंसीपल आर्कीटेक्ट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, अगर आप गल करिए ना हू इज फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, तो उन्होंने नाम भी लिया जाता है डॉक्टर भीम राव अंबेडकर। ही वॉज ए स्ट्रोंग चैंपियन ऑफ दलित राइट्स, ये भी बड़ा इंपोर्टेंट है, दलित राइट्स का जो मुहिम चलाई वो मेनली अज भी इन्हों का नाम ही जो है वो मेनली लिता जाता है। दैन भारत रत्न इन्हों दिता गया मृत्यु उपरांत 1990 जो है भारत रत्न की उपाधि दी गई, डॉक्टर बाबा साहिब अंबेडकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट। यस हाँ जी होर कोई किसी का कोई डाउट? ओके ठीक है। देन नेक्स्ट वन नेताजी सुभाष चंद्र बोस इंटरनेशनल एयरपोर्ट, नेताजी सुभाष चंद्र बोस इंटरनेशनल एयरपोर्ट, वेयर इट इज सिचुएटेड, इट इज सिचुएटेड एट कोलकाता, एंड दी कोलकाता इज द कैपिटल ऑफ वेस्ट बंगाल, कोलकाता इज द कैपिटल ऑफ वेस्ट बंगाल। सो मैं क्वेश्चन का जवाब दो लास्ट अपने लैक्चर चो, कोलकाता पोर्ट का नाम रिसेंटली चेंज किया ना, कोलकाता के जो पोर्ट है उनका की नाम है दसो। ओके सो उन्हीं देर आप गल करते हैं नैक्सट अबाउट नेताजी सुभाष चंद्र बोस की अगर आप गल करिए, ही वॉज बोर्न इन कटक उड़ीसा के कटक जो सिटी है उत्थे इन्हों का जन्म होया। ही वॉज ए रिनोन्ड इंडियन फ्रीडम फाइटर, कांग्रेस प्रेजिडेंट भी हो रहे इंडियन नैशनल कांग्रेस के 1938 to 1939 तक। ही वॉज द फाउंडर, जो मेन इन्हों जाना जाता है, ही वॉज द फाउंडर ऑफ आजाद हिंद फौज, सो आजाद हिंद आर्मी और इंडियन नैशनल आर्मी क्या जाता है, इन्होंने जापान की हेल्प नाल P++B दे 2017 वाले एक पेपर दे विच आया सीगा कि केड़ी कंट्री की हेल्प नाल इन्होंने आजाद हिंद फौज बनाई सी एंड केड़ी ईयर दे विच बनाई, दैट इज 1942। ओके एनी डाउट? यस कवर जी ही वॉज द चेयरमैन ऑफ ड्राफ्टिंग कमेटी, वेरी गुड। ओके कैपिटल दोनों की हैदराबाद, ओके श्यामा प्रसाद मुखर्जी, यस जसप्रीत कौर, वेरी गुड श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट। नेक्स्ट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट स्वामी विवेकानंद एयरपोर्ट, सो स्वामी विवेकानंद एयरपोर्ट कही जगह है, यह है रायपुर छत्तीसगढ़ के है स्वामी विवेकानंद एयरपोर्ट। दैन
अबाउट स्वामी जी, अगर आप स्वामी विवेकानंद जी की गल करिए, इन्हों का फुल नाम या इन्हों का जो बचपन का नाम आप कह सकते हैं नरेंद्र नाथ दत्त, यह भी क्वेश्चन बनता है स्वामी विवेकानंद जी का ओरिजिनल नाम या बचपन का नाम, दैट इज नरेंद्र नाथ दत्त। ही वॉज बोर्न ऑन 12 जनवरी 1863 एंड 12 जनवरी नूं इंडिया दे विच सैलीब्रेट किया जाता है नैशनल यूथ डे के रूप के, नैशनल यूथ डे, क्योंकि यूथ आइकन के रूप के मनिया गया सीगा, क्योंकि तुसी देखो 1863 के इन्हों का बर्थ होया एंड 1902 के डैथ हो गई। उस दिन मैं तुम्हें एक गल दसी सी सबनों कि तुसी कई बार ये कह सकते हो कि सर फेमस पर्सनैलिटी की तुसी बोर्न या उन्होंने डैथ क्यों करवा रहे हो, तुम्हें एग्जाम्पल दूंगा जनवरी के ऐसे साल जनवरी के PSPCL का एग्जाम होया, उन्होंने आ सेम क्वेश्चन पूछा सीगा कि इन विच ईयर स्वामी विवेकानंद जी की जो डैथ है वो किहड़े साल दे विच हुई। ओके सो ये क्वेश्चन आ जाता है चीफ सेंट एसी इंडिया दे एंड मेनली इन्हों जाने जाता है ही वाज दी प्राइम डिसिपल, डिसिपल की होंगे ये मेन शिष्य सीगे 19 सेंचुरी दे इंडियन जो गुरु हुए है रामाकृष्णन परमहंस, काफी जगह से आश्रम होंगे है रामकृष्ण परमहंस जी के, सो उन्होंने ये मेन डिसिपल सीगे। एंड ये क्यों फेमस हुए, क्यों इन्हों यूथ आइकन किया जाता है, क्योंकि शिकागो अमेरिका दे विच एक पार्लियामेंट, अगर आप गल करिए रिलीजियस पार्लियामेंट हुई उस जगह से 1893 इन्होंने बड़ी आपकी एक फेमस जो है वो स्पीच दी थी, उस स्पीच करके वर्ल्ड फेमस हुए स्वामी विवेकानंद। सो स्वामी विवेकानंद का एयरपोर्ट का नाम रायपुर छत्तीसगढ़। नेक्स्ट छत्रपति शिवाजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, छत्रपति शिवाजी, सो नाम तो ही पता लग रहा है मराठा एम्पायर के फाउंडर, केड़ी जगह इन्हों का नाम का इंटरनेशनल एयरपोर्ट है मुंबई महाराष्ट्र के। सो अबाउट अगर आप शिवाजी की गल करिए, ही वाज दी फाउंडर ऑफ मराठा एम्पायर, इन्हों का जन्म होया 1630 एंड फॉर्मली इन्हों क्राउन किया गया एज छत्रपति 1674 के। एंड वेरी वेरी इंपोर्टेंट इन्हों फादर ऑफ इंडियन नेवी किया जाता है, ये इतिहास दे विच इंडिया दे स्पेशली जो है मॉडर्न हिस्ट्री दे विच ही वाज दी मेन जिन्हों आप कह दें कि सुप्रीम लीडर, जिन्हों जरूरत फील हुई कि नेवी की जो है वह भी होनी चाहिए है, जो अपना वाटर जो वाटर टट है उन्होंने भी बचाने की जरूरत है, जिहड़ा महाराष्ट्र एंड गोवा का किहड़ा टट है आपां कीता सी विच जोन इज देयर, इट इज कोंकण तट। सो कोंकण तट को बचाने लई इन्होंने जो है वो नेवी का निर्माण किया, सो ही इज ऑलसो नोन एज फादर ऑफ इंडियन नेवी। कोई क्वेश्चन है तो नाल नाल पूछते जाओ। ओके छत्रपति शिवाजी न्यू नेम, ओके 12 जनवरी, ओके। नेक्स्ट इज महाराणा प्रताप, महाराणा प्रताप एयरपोर्ट। सो महाराणा प्रताप की जो भी आप गल करते हैं सो आपू ओबियसली अगर तुम थोड़ा भी कुछ पढ़िया महाराणा प्रताप का या कोई महाराणा प्रताप का सीरियल देखे तो थोड़ा याद आऊगा राजस्थान, महाराणा प्रताप इज रिलेटिड विद उदयपुर राजस्थान। सो अबाउट महाराणा प्रताप, अगर आप महाराणा प्रताप जी की पिक देख सकते हो महाराणा प्रताप इन्ह का चेतक घोड़ा, सो इन्ह का जन्म होया 1545, ही वॉज दी ही इज दी सिंबल ऑफ राजपूत वेलोर गैलेंट्री एंड डेलीजेंस, जो राजपूत जो वीरता दे एक प्रतीक हैगी है, क्यों क्यों प्रतीक है, क्योंकि इन्होंने बहुत लड़ाई जो है आपकी होमलैंड में बचाने लई मुगल जो है मुगल एम्पायर नाल बड़ी टक्कर लीती सी इन्होंने टाइम टू टाइम, सो ही इज ऑनर्ड एज ए हीरो इन राजस्थान, दैट्स वाई राजस्थान का झीलों का शहर विच इज नोन एज सिटी ऑफ लेक्स उदयपुर, वैसे सिटी ऑफ लेक्स भोपाल में भी किया जाता है लेकिन सिटी ऑफ लेक्स जो है राजस्थान की दैट इज उदयपुर। ओके एनी क्वेश्चन गाइस टिल पॉइंट, एनी क्वेश्चन, ओके नेक्स्ट इज सो अगर आप गल करिए गुरु रामदास जी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, सो आप सारे जानते हैं गुरु रामदास जी इंटरनेशनल एयरपोर्ट कि जगह है अमृतसर पंजाब दे विच, एंड गुरु जी बारे भी आप अच्छी तरह जानते हैं फिर भी आप थोड़ा शोर्ट दे विच इन्हों कर लें, गुरु रामदास जी इन्हों का जन्म होया 1534 एंड ज्योति जोत समाए 1581 दे विच, सो ही वाज दी फोर्थ गुरु ऑफ सिखिजम, एंड गुरु रामदास जी बिकेम गुरु ऑफ सिखिजम इन 1574, आपको पता है कि किन्ने टाइम लिए गुरु गद्दी ते रहे 1574 तो 1581, एंड दैन गुरु जी ने की किया फाउंड की सिटी गुरु रामदासपुर जिन्हों अज के टाइम आप कि नाम ना जानते हैं अमृतसर, दैट्स वाई अमृतसर के जो एयरपोर्ट का नाम है दैट इज गुरु रामदास जी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। यस यस तनु वाही सिटी ऑफ लेक्स बठिंडा भी किया जाता है पंजाब का सिटी ऑफ लेक्स, लेकिन अगर आप राजस्थान की गल करिए उदयपुर है, एंड अगर आप मध्य प्रदेश भोपाल की अगर आप गल करिए इट इज ऑल्सो नोन एज
सिटी ऑफ लेक्स। यस यस श्री अमृतसर साहिब, यस बलजीत सिंह, श्री अमृतसर साहिब दे विच है गुरु रामदास जी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। दैन गुरु गोबिंद सिंह जी एयरपोर्ट। सो गुरु गोबिंद सिंह जी, जिमें कि आप जानते हैं कि नांदेड़ साहिब नाल इन्हों का काफ़ी जो है वह नाता रहा। सो नांदेड़ जो है नांदेड़ कि स्टेट के है महाराष्ट्र। सो नांदेड़ सिटी का नाम जो सिटी का एयरपोर्ट है दैट इज़ गुरु गोबिंद सिंह जी एयरपोर्ट। सो तख्त भी है ना उत्थे, नाम दसो कि तख्त है उत्थे गुरु रामदासपुरा। यस लावा इंट्रोड्यूस बाय गुरु रामदास जी। यस वेरी गुड कवर, वेरी गुड। सो ओके गुरु गोबिंद सिंह जी, सो आपको पता है 1666 to 708 दैन ही वाज द 10th गुरु जिन्होंने फाउंड किया खालसा पंथ। ही वाज द स्पिरिचुअल मास्टर वेरियर पोइट एंड फिलोसफर ऑलसो। सो गुरु गोबिंद सिंह जी क्रेडिटेड विद द दसम ग्रंथ हूज हिम्स आर अ सैक्रेड पार्ट ऑफ सिक्स प्रेयर एंड खालसा रिचुअल। जो खालसा के रीति रिवाज है जो दसम ग्रंथ के नाम रिलेट करते हैं। सो दसम ग्रंथ जी की जो बाणी है जो कि लिखी गुरु गोबिंद सिंह जी ने लिखी। सो गुरु गोबिंद सिंह जी एयरपोर्ट का नाम गुरु गोबिंद सिंह जी एयरपोर्ट, लोकेशन इज नांदेड़ महाराष्ट्र, तख्त श्री हजूर साहिब। वेरी गुड इंद्रजीत, वेरी गुड। स्पेंड लास्ट 9 ईयर ऑफ गुरु साहिब जी एट नांदेड़। ओके खालसा पंथ स्थापना बाय 10th गुरु। यस कंवर। ओके श्री सत्या साई एयरपोर्ट। सो सत्या साई, अगर तुम हूं तो यह मैं कहूँगा कि 7-8 साल पहला अगर तुम टीवी वगैरह जा थोड़ा याद हो काफ़ी सुर्खियों के रहे जो इन्हों की मृत्यु हुई थी 24 अप्रैल 2011 ही श्री सत्या साई। सो सत्या साई जी कौन सी, इस साउथ इंडिया के बड़े फेमस है। ही इज़ द इंडियन गोडमैन गुरु एंड फिलेंथ्रोपिस्ट। फिलेंथ्रोपिस्ट होंगे समाज सेवक या ह्यूमन बीइंग्स प्यार करन वाला फिलेंथ्रोपिस्ट। सो इन्ह का जन्म होया 23 नवंबर 1926 एंड मृत्यु हुई 24 अप्रैल 2011। सो की फेमस है इन्हों बारे कि 14 ईयर की एज के इन्होंने घोषणा करती थी कि यह पुनर्जन्म ने कि शिरडी साई बाबा जी का। सो इन्हों जो इन्हों काफ़ी फॉलोअर है साउथ इंडिया के। सो जो सत्या साई एयरपोर्ट है इट इज़ इन पुट्टाप्रथी, इन्हों के काफ़ी जो मैं तुम्हें दसा आंध्र प्रदेश के उस जगह पर काफ़ी इन्हों आश्रम वगैरह है तो इन्हों के काफ़ी फॉलोअर्स है साउथ इंडिया के। सो पुट्टाप्रथी आंध्र प्रदेश के सत्या साई एयरपोर्ट। ओके सो बोरिंग तो नहीं लग रहा लैक्चर, ये भी दसो। जफरनामा रोड टू औरंगजेब, वेरी वेरी गुड। चंडी की वार, वेरी गुड। ओके कोई डाउट है वो भी पूछते रहो नाल नाल, कमेंट में पढ़ रहा सब दे, किसी का कोई ऊपर नीचे जरूर हो सकता है कमेंट लेकिन मैं पढ़ रहा नाल नाल। ओके नेक्स्ट इज शेख उल आलम इंटरनेशनल एयरपोर्ट। सो शेख उल आलम इंटरनेशनल एयरपोर्ट इट इज इन द यूनियन टेरेटरी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, यूनियन टेरेटरी। सो जम्मू एंड कश्मीर में यूनियन टेरेटरी थोड़ू लैक्चर के स्टार्टिंग दसा सी कदों बनाया गया, अक्टूबर 31, 2019। सो मैं तुम ये दसो हु इज द लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, कमेंट बॉक्स में दसो हु इज द लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। सो ओके इंद्रजीत थैंक यू। ओके सो श्रीनगर, श्रीनगर के है शेख उल आलम इंटरनेशनल एयरपोर्ट। सो अगर आप शेख उल आलम इंटरनेशनल एयरपोर्ट की गल करिए या शेख उल आलम जी की गल करिए सो इन्हों कि खिताब में नवाजा गया सीगा आलमेदार कश्मीर। सो तुम इन्ना याद रखना है, वैसे इन बारे अज तक कभी क्वेश्चन नहीं बनया लेकिन तुम इन्ना याद रखना है शेख उल आलम वाज दी कश्मीरी सूफी संत एंड पोइट। देखो डिटेल करन दा डबल बेनीफिट है, डिटेल करन दे जो है वो दो बेनीफिट है गाइज। एक बेनीफिट की है कि सब तो पहला थोनू उस शख्स की या उस फेमस पर्सनैलिटी की डिटेल का पता लगता है क्योंकि काफ़ी बारी क्वेश्चन बनते हैं। सैकेंड की इंपोर्टेंट रहा है, सैकेंड ये इंपोर्टेंट रहा है कि थोनू उस एयरपोर्ट बारे रट्टा मारन की जरूरत नहीं पड़ेगी। सो थोनू उस जो उसकी डिटेल पढ़ी होगी, मैं हमेशा तो थोड़ा ये गल कहना कि ट्रिक्स का ज़्यादा यूज नहीं हों, मेन यूज होंगे तुम कि डिटेल पढ़ सकते हो किसी भी टॉपिक बारे। जिनी ज़्यादा तुम डिटेल पढ़ोगे उन्ना थोनू एग्जाम के उन्नी ही जीरो कन्फ्यूजन होएगी थोनू ऑप्शन ऑप्शन मार्क करने के। नैक्सट हूँ आप कुछ फ्रीडम फाइटर्स जोड़े है उन्होंने नाम से जो एयरपोर्ट है उन्होंने गल करा। यस गिरीश चंद्र मुर्मू, जी सी मुर्मू, वेरी गुड। रवि कुमार, दिलीप कौर, कपिल मुंजाल, वेरी वेरी गुड। गिरीश चंद्र मुर्मू। ओके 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 वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट कि जगह है, पोर्ट ब्लेयर, पोर्ट ब्लेयर अंडमान एंड निकोबार। सो पोर्ट ब्लेयर थोड़ा पता ही अंडमान एंड निकोबार इंडिया की एक यूनियन टेरिटरी है। ओके सो चलो वन मोर क्वेश्चन। ओके थैंक यू शालू जनाना, थैंक यू। ओके सो अंडमान एंड निकोबार बारे एक क्वेश्चन,
इज इट इन अरब अरब की घाटी च है, अरब की खाड़ी च है या बंगाल की खाड़ी च है, अरब सागर और बंगाल की खाड़ी केड़ी जगह है अंडमान एंड निकोबार, इस क्वेश्चन का जवाब दो। ओके सो आप वीर सावरकर जी की गल कर रहे हैं। वीर सावरकर जी का जन्म होया 28 मई 1883 केड़ी विलेज, भागपुर विलेज नासिक महाराष्ट्र। इन्हों का फुल नाम से विनायक दामोदर सावरकर। ओके पोर्ट ब्लेयर अंडमान, नॉलेज ब्लास्ट इज वेरी इजी वे। ओके ओके ही वॉज फ्रीडम फाइटर, पोलिटिशियन, लॉयर, सोशल रिफॉर्मर, फॉर्मुलेटर ऑफ द फिलोसफी ऑफ हिंदुत्व। सो तुसी इन्हों का नाम ना अगर तुसी न्यूज चैनल देखते हो काफ़ी बारी सुनते रहे होंगे कि बीजेपी या कांग्रेस, चलो आप पोलिटिकल सनैरियो के विच नहीं जाते लेकिन काफ़ी बारी इन्हों का नाम आ जाता है। ठीक है क्योंकि ये हिंदुत्व के एक जो है वो आइकन सके। हूँ एक क्वेश्चन चलो मैं ही थोड़ा आंसर दे देना कि वीर सावरकर जी के नाम से ही क्यों पिया पोर्ट ब्लेयर का, अंडमान एंड निकोबार का पोर्ट ब्लेयर का एयरपोर्ट। इसके पीछे एक रीजन है क्योंकि अंग्रेजों ने इन्हें काला पानी की सजा दी थी, एंड काला पानी की सजा है उस टाइम पर जो है वो एक जेल के विच दी थी जो जेल अंडमान निकोबार आइसलैंड के विच आयरलैंड के विच है। दैट्स वाई अंडमान एंड निकोबार के विच जो पोर्ट ब्लेयर उसकी कैपिटल है उनके एयरपोर्ट का नाम है वीर सावरकर, वीर सावरकर एयरपोर्ट। हाँ जी बंगाल की खाड़ी के बलजीत सिंह, वेरी गुड, बे ऑफ बंगाल कवर, वेरी गुड शालू सिन्हा, वेरी गुड बे ऑफ बंगाल। ओके नेक्स्ट। ओके स्टैटिक, हाँ जी तुसी गल कर रहे हो जीके ब्लास्ट भी, जीके ब्लास्ट अपना हर संडे 9 AM से आता है, जीके ब्लास्ट वो जरूर देखना है, वो एक मस्ट है किसी भी गवर्नमेंट जॉब दे रही। ओके चलो आप गल कर रहे हैं नेक्स्ट, देवी अहिल्या बाई होलकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, सिटी नेम इज इंदौर। इंदौर इस तो इलावा क्यों फेमस है मैंने एक गल दसो, इंदौर पिछले 3 साल तो जो स्वच्छ भारत अभियान के तहत जो सिटी बेस्ट आ रही है पिछले 3 साल तो दैट इज इंदौर, याद रखना है। इंदौर इज इन मध्य प्रदेश, कैपिटल नहीं है, मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल। सो इंदौर, सो अबाउट देवी अहिल्या बाई होलकर अगर आप गल करिए भूवाशी, सो इन्हों का जन्म ज्यादा इंपोर्टेंट नहीं है, जन्म मृत्यु तुम देख सकते हो बट उसी इन्ना इंपोर्टेंट है, शी वाज दी मराठा क्वीन एंड केड़े किंगडम दी मालवा किंगडम, ये पंजाब वाला मालवा नहीं है, यह मालवा रीजन है इंडिया का मालवा रीजन जो कि मध्य प्रदेश एरिया के आता है, मध्य प्रदेश एंड महाराष्ट्र का कुछ एरिया क्योंकि पहला ये इकट्ठी ही जो है ये सल्तनत होंगी सी। सो मालवा किंगडम दी जो है दैट इज इंडिया मराठा। ओके नेक्स्ट नेक्स्ट ऑल्सो वेरी इंपोर्टेंट, वीर विक्रम माणिक्य किशोर एयरपोर्ट, क्यों इंपोर्टेंट मैंने क्या, नॉर्थ ईस्ट के रिगार्डिंग कोई भी करंट अफेयर कोई भी स्टैटिक नॉलेज बड़ी इंपोर्टेंट रही है क्योंकि मैं तुम्हें हमेशा दसदा एग्जामिनर क्वेश्चन किस तरह पाता है, एग्जामिनर क्वेश्चन पाता है जेड़े जेड़े डेवलपिंग इशूज होंगे है। सो इंडिया का डेवलपिंग रीजन की है नॉर्थ ईस्ट, तो नॉर्थ ईस्ट की हर चीज इंपोर्टेंट रही है। सो नॉर्थ ईस्ट के अगरतला, अगरतला इज द कैपिटल ऑफ त्रिपुरा एंड त्रिपुरा के सीएम का नाम दसो, हु इज द सीएम ऑफ त्रिपुरा, इतने दिखाया गया है ही इज बिप्लब कुमार देव, विप्लव कुमार देव एंड इन्हों की फोटो लगाई गई है, ये है आधुनिक त्रिपुरा के शिल्पकार, मीन्स ही वॉज दी महाराजा ऑफ मॉडर्न त्रिपुरा। एंड देखो किस तरह तुम्हें नॉलेज मिलेगी, तुम्हें एक चीज और पूछा जा सकता है, ही बिल्ट नीर महल इन द मिडल ऑफ रुद्र सागर लेक, बहुत बारी क्वेश्चन आता है इन विच स्टेट ऑफ इंडिया रुद्र सागर लेक इज सिचुएटेड। सो रुद्र सागर लेक केड़ी जगह है त्रिपुरा के, त्रिपुरा राजधानी अगरतला, अगरतला के एयरपोर्ट का नाम वीर विक्रम माणिक्य किशोर एयरपोर्ट। नेक्स्ट बिरसा मुंडा एयरपोर्ट, लैक्चर च बने रहना दोस्तों, थोड़ा जहा जो है लंबा हो सकता है लैक्चर लेकिन अज ही आप एंड करांगे इस टॉपिक नू, दैन आप नैक्सट एमसीक्यू के बाद चलांगे नैक्सट लैक्चर। सो बिरसा मुंडा, बिरसा मुंडा अगर तुम करंट अफेयर तुम पढ़ते हो तो जी भी कोई अपनी जो स्कीम्स आदि है मुंडा बिरसा मुंडा या इस तरह के नाम से तो स्कीम होंगी है झारखंड दी। सो झारखंड की कैपिटल रांची, सो रांची का एयरपोर्ट का नाम है बिरसा मुंडा। सो हम अगर आप गल करिए कि हु वाज बिरसा मुंडा, बिरसा मुंडा वाज अ ट्राइबल लीडर फ्रॉम झारखंड, ही वाज स्प्रेड हैड बिहाइंड दी, चलो मैं तुम्हें वैसे ही दस देना 19th century के विच ब्रिटिश नाल जो ब्रिटिश कोलोनाइजेशन सी उन्होंने टक्कर लैन वाले जो एक ट्राइबल लीडर वाज बिरसा मुंडा। सो बिहार झारखंड पहला इकट्ठी होंगे सी, केड़े ईयर च डिफरेंट हुए सी, बिहार ते झारखंड 2000 दे विच। सो उस बिहार ते झारखंड के जो एक ट्राइबल लीडर सी बिरसा मुंडा, ये उन्होंने जो बुक है उनकी मैं एक फ्रंट पेज जो है इतने लगाया हुआ है बिरसा मुंडा, सो फ्रॉम रांची झारखंड।
ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੀ ਡਿਟੇਲ ਕਰਦੇ ਹੋ ਨਾ ਤਾਂ ਇੱਕ ਡਿਟੇਲ ਜੋ ਹੈਡਲਾਈਨ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਬੜੀ ਈਜ਼ੀਲੀ ਯਾਦ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਬਿਰਸਾ ਮੁੰਡਾ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ, ਕਿੱਥੇ ਏਅਰਪੋਰਟ ਹੈ ਬਿਰਸਾ ਮੁੰਡਾ ਦਾ, ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ, ਰਾਂਚੀ। ਓਕੇ, ਨਿਊ ਨੇਮ ਆਫ ਅਗਰਤਲਾ ਵੀਰ ਬਾਨੀ ਕੈਮ ਕਿਸ਼ੋਰ, ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਜਸਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ, ਹਾਂਜੀ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦੀ ਨਿਊ ਨੇਮ। ਓਕੇ, ਜੈ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਨਾਰਾਇਣ, ਨਾਰਾਇਣ ਜਾਂ ਨਾਰਾਇਣ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹੈ ਏਅਰਪੋਰਟ। ਸੋ ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ, ਬਿਹਾਰ, ਪਟਨਾ, ਬਿਹਾਰ ਦੀ ਕੈਪੀਟਲ ਪਟਨਾ। ਸੋ ਜੈ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਨਾਰਾਇਣ ਕੌਣ ਸੀਗੇ, ਜੈ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਨਾਰਾਇਣ ਹੀ ਵਾਜ ਹੀਰੋ ਆਫ ਕੁਇਟ ਇੰਡੀਆ ਮੂਵਮੈਂਟ, ਭਾਰਤ ਛੋੜੋ ਅੰਦੋਲਨ। ਕਿਹੜੇ ਈਅਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਸੀ ਭਾਰਤ ਛੋੜੋ ਅੰਦੋਲਨ, 1942, ਕਰੋ ਜਾਂ ਮਰੋ, ਹਨਾ। ਸੋ ਹੀ ਇਜ਼ ਰਿਮੈਂਬਰਡ ਫੋਰ ਲੀਡਿੰਗ ਦੀ ਮਿਡ 1970 ਓਪੋਜੀਸ਼ਨ ਅਗੇਂਸਟ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ। ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਇੱਕ ਸਿਵਿਲ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕਹੀਏ ਕਿ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇੱਕ ਮੂਵਮੈਂਟ ਹੋਇਆ, ਸਿਵਿਲ ਮੂਵਮੈਂਟ ਥੋੜਾ ਟਾਈਮ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹਨੂੰ ਅੰਨਾ ਹਜ਼ਾਰੇ ਨੇ ਲੀਡ ਕੀਤਾ, ਸੇਮ ਇੱਕ ਮੂਵਮੈਂਟ ਹੋਇਆ ਸੀ 1970 ਦੇ ਵਿੱਚ। ਉਦੋਂ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਜੈ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਨਾਰਾਇਣ ਜੀ ਨੇ ਲੀਡ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਉਹ ਸੀਗੇ ਬਿਹਾਰ ਏਰੀਆ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ। ਸੋ ਬਿਹਾਰ ਦੇ ਜੋ ਪਟਨਾ ਏਅਰਪੋਰਟ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨਾਮ ਹੈ ਜੈ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਨਾਰਾਇਣ ਏਅਰਪੋਰਟ। ਨੈਕਸਟ ਇਜ਼ ਬੀਜੂ ਪਟਨਾਇਕ ਏਅਰਪੋਰਟ। ਸੋ ਬੀਜੂ ਪਟਨਾਇਕ, ਬੀਜੂ ਪਟਨਾਇਕ, ਇੱਥੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹੂੰਗਾ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਕਰੰਟ ਅਫੇਅਰ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਸਕੀਮਸ ਬਾਰੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਕਰੰਟ ਅਫੇਅਰ ਦੀ, ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਕਾਫੀ ਸਾਰੀਆਂ ਸਕੀਮਸ ਆਉਂਦੀਆਂ। ਐਂਡ ਕਿਹੜੀ ਸਟੇਟ ਦੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ, ਉੜੀਸਾ ਦੀਆਂ। ਉੜੀਸਾ ਦੀ ਕੈਪੀਟਲ ਭੁਵਨੇਸ਼ਵਰ। ਭੁਵਨੇਸ਼ਵਰ ਨੂੰ ਕਿਹੜੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਵੈਸੇ ਆਪਾਂ ਨਾ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਟੋਪਿਕ ਆਪਾਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਟੋਪਿਕ ਕਰਾਂਗੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਨਿਕ ਨੇਮ ਆਫ ਇੰਡੀਅਨ ਸਿਟੀਜ਼। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਨਾ ਸਿਟੀ ਆਫ ਲੇਕਸ, ਮੈਨਚੈਸਟਰ ਆਫ ਸਾਊਥ, ਮੈਨਚੈਸਟਰ ਆਫ ਇੰਡੀਆ, ਮੈਨਚੈਸਟਰ ਆਫ ਪੰਜਾਬ। ਸੋ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਟੈਂਪਲ ਸਿਟੀ, ਟੈਂਪਲ ਸਿਟੀ ਇਜ਼ ਭੁਵਨੇਸ਼ਵਰ, ਭੁਵਨੇਸ਼ਵਰ ਇਜ਼ ਦੀ ਕੈਪੀਟਲ ਆਫ ਉੜੀਸਾ। ਸੋ ਬੀਜੂ ਪਟਨਾਇਕ ਜੀ ਕੌਣ ਸੀ? ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨ ਤੋਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਦੱਸਦਾ, ਜੋ ਇਸ ਟਾਈਮ ਸੀਐਮ ਹੈ ਉੜੀਸਾ ਦੇ ਨਵੀਨ ਪਟਨਾਇਕ, ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫਾਦਰ ਸੀਗੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਡੈਥ ਹੋਈ 1997 ਦੇ ਵਿੱਚ। ਐਂਡ ਹੀ ਵਾਜ਼ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਨੋਨ ਐਜ ਇੰਡੀਅਨ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ, ਏਵੀਏਟਰ ਐਂਡ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ। ਐਸ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ ਉਹ ਉੜੀਸਾ ਦੇ ਸੀਐਮ ਵੀ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਰਹੇ ਸੀ। ਓਕੇ, ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦੀ ਪਿਕਚਰ ਆਫ ਬੀਜੂ ਪਟਨਾਇਕ। ਸੋ ਮੈਂ ਉੜੀਸਾ ਦੇ ਸੀਐਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਨਵੀਨ ਪਟਨਾਇਕ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸੋ, ਹੂ ਇਜ਼ ਦੀ ਗਵਰਨਰ ਆਫ ਉੜੀਸਾ, ਹੂ ਇਜ਼ ਦੀ ਗਵਰਨਰ ਆਫ ਉੜੀਸਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਏਰੀਆ ਦੇ ਹੈ, ਸਿਰਸਾ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਹੈ, ਕੌਣ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਵਿੱਚ ਦੱਸੋ। ਓਕੇ, ਚੇਨਈ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਏਅਰਪੋਰਟ। ਸੋ ਹੁਣ ਮੇਨਲੀ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਸਿਟੀਜ਼ ਦੇ ਨਾਮ ਵਾਲੇ ਹੀ ਆ ਗਏ, ਸੋ ਡਿਟੇਲ ਵਾਲੇ ਆਪਾਂ ਇੰਨੇ ਹੀ ਕਰਨੇ ਸੀ। ਚੇਨਈ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਏਅਰਪੋਰਟ, ਚੇਨਈ ਇਜ਼ ਦੀ ਕੈਪੀਟਲ ਆਫ ਤਮਿਲਨਾਡੂ। ਸੋ ਚੇਨਈ ਜੋ ਏਅਰਪੋਰਟ ਹੈ ਇਹਦੇ ਨਾ ਤਿੰਨ ਟਰਮੀਨਲ ਹੈ, ਇਸ ਟਾਈਮ ਦੋ ਟਰਮੀਨਲਸ ਹੈ, ਤੀਸਰਾ ਟਰਮੀਨਲ ਹੈ ਉਹ ਅਬਾਊਟ ਟੂ ਫੰਕਸ਼ਨ ਹੈ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜੋ ਡੋਮੈਸਟਿਕ ਟਰਮੀਨਲ, ਜੋ ਡੋਮੈਸਟਿਕ ਟਰਮੀਨਲ ਹੈ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਕੇ ਕਾਮਾਰਾਜ ਏਅਰਪੋਰਟ। ਹੂ ਵਾਜ਼ ਕੇ ਕਾਮਾਰਾਜ? ਕੇ ਕਾਮਾਰਾਜ ਵਾਜ਼ ਦੀ ਫੋਰਮਰ ਸੀਐਮ ਆਫ ਤਮਿਲਨਾਡੂ। ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਜੋ ਟਰਮੀਨਲ ਹੈ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਸੀ ਐਨ ਅੰਨਾਦੁਰਈ ਏਅਰਪੋਰਟ। ਅੰਨਾਦੁਰਈ ਵਾਜ਼ ਆਲਸੋ ਦੀ ਫੋਰਮਰ ਸੀਐਮ ਆਫ ਤਮਿਲਨਾਡੂ। ਐਂਡ ਥਰਡ ਟਰਮੀਨਲ ਜੋ ਕਿ ਹੁਣ ਫੰਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਐਮ ਜੀ ਰਾਮਾਚੰਦਰਨ। ਐਮ ਜੀ ਰਾਮਾਚੰਦਰਨ ਜੀ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਹੈ। ਕੌਣ ਸੀਗੀ ਐਮ ਜੀ ਰਾਮਾਚੰਦਰਨ? ਹੀ ਵਾਜ ਆਲਸੋ ਦੀ ਸੀਐਮ ਆਫ ਤਮਿਲਨਾਡੂ, ਆਲਸੋ ਹੀ ਵਾਜ ਦੀ ਫਾਊਂਡਰ ਆਫ ਏ ਆਈ ਏ ਡੀ ਐਮ ਕੇ, ਆਲ ਇੰਡੀਆ ਅੰਨਾ ਦ੍ਰਵਿੜਾ ਮੁਨੇਤਰਾ ਕਜਾਗਮ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਫੁੱਲ ਫਾਰਮ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਇਹਦੀ, ਹਾਂਜੀ, ਯੈਸ, ਗਣੇਸ਼ੀ ਲਾਲ, ਰਵੀ ਕੁਮਾਰ, ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ। ਲਾਲਜੀ ਟੰਡਨ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਦਲੀਪ ਕੌਰ, ਲਾਲਜੀ ਟੰਡਨ ਇਜ਼ ਦੀ ਗਵਰਨਰ ਆਫ ਮੱਧਿਆ ਪ੍ਰਦੇਸ਼। ਹਾਂਜੀ, ਗਣੇਸ਼ੀ ਲਾਲ, ਗਣੇਸ਼ੀ ਲਾਲ, ਮੋਹਿਤ ਵਰਮਾ, ਓਕੇ, ਗੁਰਸੇਵਕ ਜੀ, ਲਾਲਜੀ ਟੰਡਨ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਲਾਲਜੀ ਟੰਡਨ ਮੱਧਿਆ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਹੈ। ਵਰਿੰਦਰ ਜੋਸ਼ੀ, ਗਣੇਸ਼ੀ ਲਾਲ, ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ। ਓਕੇ, ਸੋ ਏ ਆਈ ਡੀ ਐਮ ਕੇ ਦੀ ਫੁੱਲ ਫਾਰਮ ਆਲ ਇੰਡੀਆ ਅੰਨਾ ਦ੍ਰਵਿੜਾ ਮੁਨੇਤਰਾ ਕਜਾਗਮ, ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ ਹੈ। ਨੈਕਸਟ, ਇੰਨੇ ਹੀ ਏਅਰਪੋਰਟ ਸੀ ਜੋ ਕਿ ਮੇਨਲੀ ਉਹਨਾਂ ਫੇਮਸ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀਜ਼ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਆਪਾਂ ਜੋ ਹੈ ਡਿਟੇਲਸ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨੀ ਸੀ। ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਕੁਝ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਏਅਰਪੋਰਟ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਅਦਰ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਏਅਰਪੋਰਟਸ, ਜੋ ਕਿ ਅਗਰ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਸਿਰਫ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿਟੀ ਤੇ ਸਟੇਟ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ ਹੈ। ਸੋ ਵਨ ਬਾਈ ਵਨ ਆਪਾਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਕਾਜੀ ਨਜ਼ਰੂਲ ਇਸਲਾਮ ਏਅਰਪੋਰਟ, ਵੇਅਰ ਇਟ ਇਜ਼? ਇਟ ਇਜ਼ ਇਨ ਦੀ ਆਂਦਲ, ਪਸ਼ਚਿਮ ਬਰਧਮਾਨ। ਬਰਧਮਾਨ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ? ਵੈਸਟ ਬੰਗਾਲ। ਬਗਡੋਗਰਾ ਏਅਰਪੋਰਟ, ਬਗਡੋਗਰਾ ਇਜ਼ ਇਨ ਸਿਲੀਗੁੜੀ। ਸਿਲੀਗੁੜੀ ਦਾ ਨਿਊ ਨਾਮ ਹੈ ਨਿਊ ਜਲਪਾਈਗੁੜੀ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਇਨ ਵੈਸਟ ਬੰਗਾਲ। ਕੈਂਪੇਗੌੜਾ, ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ, ਕਾਫੀ ਵਾਰੀ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ, ਕੈਂਪੇਗੌੜਾ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਏਅਰਪੋਰਟ, ਬੈਂਗਲੋਰ, ਕਰਨਾਟਕਾ। ਓਕੇ, ਬੈਂਗਲੋਰ, ਕਰਨਾਟਕਾ। ਦੈਨ ਵੀਰ ਸੁਰਿੰਦਰ ਸਾਈ ਏਅਰਪੋਰਟ, ਇਟ ਇਜ਼ ਇਨ ਦੀ ਝਾਰਸੁਗੁੜਾ, ਉੜੀਸਾ। ਰਾਜਾ ਭੋਜ, ਰਾਜਾ ਭੋਜ ਇਜ਼ ਇਨ ਭੋਪਾਲ। ਦੈਨ ਮਹਾਤਮਾ ਬਸਾਵੇਸ਼ਵਰਾ ਏਅਰਪੋਰਟ, ਸੋਲਾਪੁਰ। ਇਹ ਤਿੰਨੋਂ ਨਾ ਸੋਲਾਪੁਰ, ਕੋਲਾਪੁਰ, ਇਟ ਇਜ਼ ਦੀ ਟਵਿਨ ਸਿਟੀਜ਼,
जिस तरह हैदराबाद सिकंदराबाद है उसी तरह ट्वीन सिटी है सोलापुर कोलापुर। कोलापुर की केड़ा जीआई टैग फेमस है मैं कमेंट बॉक्स से दसो। कोलापुर तो एक बार मैं कराया भी संडे जी के ब्लास्ट के कोलापुर। ओके सो महात्मा बसवेश्वर एयरपोर्ट, महात्मा बसवेश्वर एयरपोर्ट सोलापुर महाराष्ट्र, छत्रपति राजा राम महाराज एयरपोर्ट कोलापुर, देन छत्रपति संभाजी महाराज एयरपोर्ट औरंगाबाद, ये तीनों महाराष्ट्र के विच है। सो इन्हां दे नाम तुसीं याद रखने हैं, ये रीसेंटली दिते गए हैं बिल्कुल, सो ये फेमस हो जाते हैं। उस तो बाद जोली ग्रांट एयरपोर्ट, जोली ग्रांट एयरपोर्ट है देहरादून उत्तराखंड के विच, एंड सैकेंड है देवघर, देवघर कि जगह है झारखंड के विच। इन्हां दोनों नूं तुसीं स्पैशली याद रखना है क्योंकि ये एक अप्रूव हो चुकी है लेकिन हजे फंक्शन दे विच नहीं आया कि चीज है कि जोली ग्रांट एयरपोर्ट एज वेल एज देवघर एयरपोर्ट इन्हों का नाम रखा जाएगा अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम से। टेराकोटा नहीं है जसप्रीत कौर, टेराकोटा नहीं, जो जी आई टैग है कोलापुर का कोलापुरी चप्पल। ओके कोलापुरी चप्पल। दैन बीर टिकेंद्र जीत एयरपोर्ट दैट इज इंफाल मणिपुर। एक मिनट मैं थोड़े कमेंट्स देख ला एक बार। हाँ यस यस इंद्रजीत चप्पल झारखंड देव इंद्रजीत चप्पल। ओके ओके वीडियो विजिबल है सबनों, एक बार प्लीज मैं कमेंट दियो विजिबल है। हाँ जी नवी इट्स इज नो टेराकोटा सो ओके चलो नेक्स्ट चलते हैं आप। अदर इंपोर्टेंट एयरपोर्ट नेक्स्ट स्लाइड कुशेक बकुला रिम्पोचे एयरपोर्ट इट इज इन दी ले। ले दी कोई भी चीज ले लद्दाख की एज वेल एज जम्मू कश्मीर की यह बड़ी इंपोर्टेंट हो जाती है क्यों क्योंकि रीसेंटली इन्हों यूनियन टेरेटरी बनाया गया है। सो ले दी कोई भी चीज या जम्मू एंड कश्मीर की कोई भी चीज तुम मिस नहीं करनी है। ले दे एयरपोर्ट का नाम है कुशेक बाकुला रिम्पोची एयरपोर्ट विजिबल है। ओके इंद्रजी थैंक यू। सावित्री जिंदल एयरपोर्ट अंगूल उड़ीसा, गगल एयरपोर्ट कांगड़ा हिमाचल प्रदेश, एंटी रामाराव अमरावती अमरावती किसी ने कमेंट दे विच लिखा सी कि दोनों की कैपिटल है आंध्र प्रदेश ते तेलंगाना दी। यस दोनों की कैपिटल है बट 10 साल लई है आंध्र प्रदेश आपकी कैपिटल बना रहा है अमरावती। अमरावती जो है जो विजयवाड़ा इन्हां दी सिटी है ना विजयवाड़ा की ही एक जो होंगे उस जगह पर बना रही है अमरावती कैपिटल नूं। दैन तिरुपति, तिरुपति बालाजी फेमस है ना काफी लोग जाते हैं तिरुपति। दैन तिरुपति इज इन दी श्री वेंकटेश्वरा टैंपल आपां कीता सी ना श्री वेंकटेश्वरा कि जगह है आंध्र प्रदेश। दैन पैक्योंग, पैक्योंग मैं तुम्हें थोड़ी देर पहला स्टार्टिंग ही दसिया सी इट इज दी हंड्रड हंड्रथ जो सोना एयरपोर्ट सी जो है इंडिया का दैट इज हंड्रड एयरपोर्ट इज पैक्योंग। दैन हैलोंगी, हैलोंगी एयरपोर्ट, हैलोंगी एयरपोर्ट कि जगह है इट इज इन दी अरुणाचल प्रदेश। दैन आप गल करिए हिरासर, हिरासर एयरपोर्ट इज इन दी राजकोट एंड चकेरी एयरपोर्ट इज इन दी कानपुर। ओके सो दीज वाज दीज वर दी इंपोर्टेंट एयरपोर्ट्स इन इंडिया। यही है जो अगर आप बफरिंग हो रही है रिफ्रेश कर लो एक बारी रिफ्रेश कर लो बफरिंग नहीं है मेरी साइड तो। ओके ये प्रॉपर है इस जगह पे प्रॉपर है तुम रिफ्रेश कर सकते हो। ओके दैन हाँ जी मैं पूछ रहा सी दोहा कतर 2022 दे विच बहुत इंपोर्टेंट एक गेम होने वाली है कतर दोहा दे विच। सो वो गेम का नाम तुसी कमेंट बॉक्स में दसो। ओके नेटवर्क इशू, नेटवर्क इशू हो सकता है तुसी नहीं बफर नहीं है तुसी रिफ्रेश कर सकते हो नहीं तो वीडियो में दोबारा देख लेना एक बारी। जॉन एडन हाँ हार्टस्विक जैक्सन एटलांटा एयरपोर्ट दैट इज इन द यूएसए। दैन जॉन एफ कैनेडी एयरपोर्ट, जॉन एफ कैनेडी कौन सी यूएसए के फॉर्मर प्रेजिडेंट से उन्होंने नाम से एयरपोर्ट है न्यूयॉर्क का एयरपोर्ट यूएसए। दैन तीन एयरपोर्ट है जापान के इंपोर्टेंट कैंसाई नारिता एंड हनेड़ा ये है जापान के विच। ओ एयर एयरपोर्ट दैट इज इन शिकागो यूएसए। एंड लास्ट दैट इज वेरी वेरी इंपोर्टेंट स्वर्ण भूमि एयरपोर्ट, स्वर्ण भूमि देखो इंडियन नाम लगता है ना स्वर्ण भूमि लेकिन यह है बैंकॉक थाईलैंड के विच। सो दीज वर दी इंपोर्टेंट नैशनल एंड इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स जो कि थोनू याद करने हैं। सो हूँ आप ट्रांसपोर्ट एंड इंडिया जोड़ा है वो चैप्टर खत्म कर लिया है आप लैक्चर नंबर 6 तो शुरू किया 6, 7, 8, 9, 10 पांच लैक्चर आप ट्रांसपोर्ट से लगा चुके हैं। नैक्सट लैक्चर जो अपना आएगा वो लैक्चर होएगा इन्होंने सारे बेस्ड MCQ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप जो है वो आप डिस्कस करा। सो मैं थोड़ा जस्ट 2 मिनट लूंगा लास्ट से जो मैं थोड़ा कहा जनरल गल करते। फर्स्ट थिंग
ओके इंटरेस्टिंग लेक्चर दे, थैंक यू नियति, थैंक यू शालू जी राणा, थैंक यू। ओके देन नेक्स्ट जो है एक मिनट लिए मैं थोड़ा दसूंगा, पहला तो शेड्यूल, वैसे थोड़ा गिल साहब शेड्यूल दस देंगे लेकिन मेनली अपना सेम ही रहेगा, ट्यूजडे एंड फ्राइडे जीके का लेक्चर आएगा, पहला सवेरे 9 बजे आता सी लेकिन हम आप लाइव करांगे ऐसे टाइम रात में 8 बजे। ओके फाइनली थोड़ा गिल सर जो है संडे वार्ता दे विच दस देंगे। सैकेंड थिंग हर संडे उन्हें तुम कदम भी छड़ना नहीं है, मैं भी उन्होंने बनाना नहीं छड़ूंगा, दैट इज जीके ब्लास्ट, जो तक थोड़ा एग्जाम क्लीयर नहीं हो जाता, दैट इज संडे जीके ब्लास्ट, उनके आप करंट अफेयर के बेस्ड स्टैटिक नॉलेज करांगे जो कि बहुत इंपोर्टेंट रहती है किसी भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू नाल। एंड लास्ट थिंग एक चीज मैं थोड़ा दसना चाहूंगा कि अगर तुम चाहते हो परसनल अटेंशन परसनल फोकस की अगर तुम अच्छी तरह तैयारी करना चाहते हो परसनल फोकस नाल, यूट्यूब दी क्लासेस एज इट इज चल रही है, अगर तुम परसनली फोकस नाल तैयारी करना चाहते हो तो तुम क्रैश कोर्स लिए भी ऑप्ट कर सकते हो, दैट इज अप टू यू, लेकिन यूट्यूब से जो क्लासेस है वो एज इट इज चल दिया रहेंगे। ओके गाइज थैंक यू सो मच, स्टे होम स्टे